This is the knock sensor. First I will tell you where it is fitted in the engine. So this is the engine. So as you can see, so this is a block. तो इट फिट इट हेयर, तो ये यहाँ पर फिट हो जाता है एक बोल्ट के ज़रिए इधर इस तरह। सही है। अच्छा, फिर नॉकिंग होती क्यों है? नॉकिंग जो है वो दो वजह से होती है वैसे अमूमन। एक तो फ्यूल जो है आपका लो ऑक्टेन होता है, जिससे क्या होता है कि वो पहले से ही बर्न हो जाता है, प्री बर्न जिसे कहते हैं। तो उससे क्या होता है, जल्दी बर्न होता है और पिस्टन ऊपर आ रहा होता है वो पहले जला देता है। एक फोर्स ऊपर जा रही होती है और पिस्टन जो है ऊपर आने वाला होता है, पिस्टन ऊपर आ रहा होता है और वो पहले जला के वो फोर्स नीचे की तरफ होती है, तो जिससे नॉकिंग जो पिस्टन की जो है ना वो सिलेंडर के साथ जाके टकराता है, जिससे नॉकिंग होती है। अच्छा, दूसरी वजह जो होती है एडवांस टाइमिंग। अच्छा, एडवांस में आपको क्या करते हैं कि एडवांस इग्निशन, एडवांस में आपको ये होगा कि जो फ्यूल जल रहा होता है तो उसको एडवांस कर, एक रिटार्ड होता है, एक एडवांस। रिटार्ड में मतलब पहले एंड एडवांस में। अच्छा, रिटार्ड में ये होता है कि वो जो है बाद में खुलता है, एडवांस में पहले खोल देता है। बैल भी हो अगर इफ़ यू वांट टू बर्न, उसमें क्या करता है कि ये जो स्पार्क होता है ना वो पहले से ही कर देता है एडवांस में, तो जिससे क्या होता है स्पार्क पहले कर देता है, फ्यूल पहले जला देता है, वो जो पिस्टन होता है फिर जाके टकरा जाता है वो सिलेंडर वाल्व के साथ, सिलेंडर वाल्व के साथ जो लाइनर होता है उसके साथ जाके टकरा जाता है, तो उससे भी नॉकिंग हो जाती है। तो नॉकिंग की दो वजह है, एक तो लो ऑक्टेन फ्यूल से पहले जल जाता है वो जाके टकरा जाता है, और एडवांस सेटिंग कर देते हैं ना, इससे क्या होता है वो पहले जल जाता है, स्पार्क कर देता है और जाके वो भी फिर टकरा जाता है। तो ये दिस इज़ अ सेंसर, नॉक सेंसर। तो ये बताते हैं किसी गाड़ी में होता है किसी गाड़ी में नहीं होता। अच्छा, ये इसका है, और ये यहाँ प्रेशर स्विच का, ऑयल प्रेशर स्विच का यहाँ पर ये यहाँ फिट होता है, और यहाँ पर जो होता है ना ऑयल प्रेशर कंट्रोल वाल्व यहाँ होता है, जो